आज की इस वीडियो के अंदर बनाते हैं जेट इंजन। फ्यूल इंजेक्ट करने के लिए हम प्रोपेन या फिर एलपीजी या फिर लिक्विड गैस का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब उसका फ्लो रेगुलेट करने के लिए हमने इसके अंदर एक एक दो इस तरीके से छेद किए हैं। अब इसे इसके अंदर फिट कर यहाँ पर। गाइस ये बनके तैयार हो गया है अब हमारा जेट इंजन, और अब बारी है इसको टेस्ट करने। गाइस इसकी टेस्टिंग बाहर करनी पड़ेगी क्योंकि आप समझदार है। खोल और खोल। हाँ चला बंदे चला। गाइस यार ये स्टार्ट नहीं हो रहा है। मैं भी मुझे लग रहा है इसके डिजाइन में कुछ खड़ेगा। गाइस इसका ये वाला जो शेप है ना, ये मुझे ठीक नहीं लग रहा है। इसके अंदर एक्चुअली रेजोनेंस होना चाहिए था, जैसे हिचके वैसे होना चाहिए था, वैसे नहीं हो रहा है। ये है पुराना डिजाइन जिसको हमने टेस्ट किया था और चला नहीं, और अब है नया डिजाइन। गाइस यार ये देखो, ये है बिल्कुल नया डिजाइन जेट इंजन का। ये काफी ज्यादा हल्का भी है और इसका जो डिजाइन है हमने काफी ज्यादा इंप्रूव किया है। अब इसे टेस्ट करते आ जाओ। जो गैस हम फ्लो करेंगे इसके आसपास में बहुत ज्यादा टेम्परेचर क्रिएट हो सकता है, इसीलिए ये कॉपर की पाइप का इस्तेमाल करेंगे। सेफ्टी फर्स्ट। अबे इससे कुछ ही नहीं होगा वैसे तो। आग तो बुझ जाएगी। गाइस दुआ करो कि ये वाला जेट इंजन काम कर जाए सके। भागो। ठीक है सब साइड में हो जाओ। फ्यूल थोड़ा सा। बंद करना पड़ेगा, फिर दोबारा से टेस्ट करेंगे। पानी डाल के दिखाता हूँ कितना ज्यादा गर्म है। हट जाओ। पानी गायब हो गया। गाइस अब हमने हमारे जेट इंजन को इस ट्रॉली पे फिट कर दिया है। इससे अब हम इसे कहीं पे भी ले जा सकते हो। राइट, धीरे धीरे गैस ऑन करो, धीरे धीरे। हमारा जो जेट इंजन है वो मेल्ट हो चुका है। भाई बंद कर दे, बंद कर दे, फ्यूल ऑफ कर दो। गाइस आप देख सकते हैं हमारा जो जेट इंजन 3-4 जगहों से मेल्ट हो गया। जेट इंजन तो हमने बना लिया है। अब इस चीज को मनीष पब्लिक बताएगी कि कहाँ इंस्टॉल किया जाए।